जिनके पति रात को जल्दी सोते हैं उन्हें सैया कहते हैं। जिनके पति रात को देर से पीकर घर आते हैं उन्हें पिया कहते हैं। अच्छा। और जो पत्नी दिन में सज धज कर पति के घर आने का इंतजार करती है उनके पति को सजना कहते हैं। जिन पतियों की पत्नियों के डर से आंखें नम रहती हैं उन्हें सनम कहते हैं। जो पति कभी कभी नौकरी के कारण घर आकर दर्शन दें उसे परमेश्वर कहते हैं। जो सुबह शाम बेलन खाकर माँ माँ चिल्लाए उसे बलमा कहते हैं।